जैसा कि आपने लास्ट वीडियो में देख लिया है कि मैं दंदारा आई हूँ जो किश्तवाड़ बटवाड़ी में पड़ता है और यहाँ का व्यू भी आपको मैं दिखा चुकी हूँ कि ये एरिया कितना प्यारा है। और अगर आप इतनी सुंदर लोकेशन में आए हो तो वीडियोस फोटोस ना बने, ऐसा हो सकता है। इतना चल के और खेल कर हम थक चुके थे तो हमें भूख लग जाती है, मगर हम भूल जाते हैं कि हमने पानी साथ में नहीं लाया हुआ है। तो यहाँ पे हम बर्फ़ को मेल्ट करके पानी बना रहे हैं। हमने पानी लाया नहीं होता है तो हम फिर बर्फ़ को ही पानी की तरह यूज़ करते हैं मेल्ट करके। और हमने मैगी साथ में लाई होती है। और यहाँ पे हमारी फाइनली मैगी बन जाती है और इसे देखो, इसने तो कढ़ाई ही पकड़ ली है खाने के लिए। और यहाँ पे मैगी इंजॉय करते हुए अभी के लिए इतना ही। आगे का मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।